पैदल बाइक गाड़ी निकल जाएगी ना। हाँ निकल जाएगी, छोटी गाड़ी ये तो फिर भी बड़ी है। पानी में जा रहे अरे हैं। बस तो बहुत मुश्किल से निकलने वाली है। कितना पानी रहता है। लेने जा रहे हैं और जो घर है जो साइड में वो नहीं है वो पूरा पानी से भर गया एकदम स्विमिंग पूल जैसा। कौन सा है? अरे वही मेरे आपके घर वाला रंग की लगी है, पूरा स्विमिंग पूल जैसा हो गया वो तो गंदे पानी से ये ना भर गया। हाँ दिखे वाली करोली हो देखो कितनी बारिश हो रही है और हम गिल्ले होके आए हैं बहुत। पानी वाटर लॉगिंग हो चुकी है। कितना सारा पानी है। कहाँ पहुँच गए हम? चचरौली वाली रोड पे थोड़ा सा और रह गया 10 किलोमीटर। रात तो वो बंद रखा है रास्ता। टूट गया ना वो। यहाँ पे ना एक पुल है, सोमजी का पुल बोलते हैं इसको। सोमजी है सोम नदी। वो पुल टूट गया अभी तो, इसलिए रास्ता रोड ब्लॉक है कोटा साहिब वाला। पुल कैसे टूट गया? जो भी कोटा साहिब जाना चाहते हैं वो फिर दूसरे रोड से कौन सा पुल टूट तो हम चरौली पहुँच चुके हैं। कस्बा अपने यहाँ का छोटा, और सब मिल जाता है आसपास, सब सामान मिलता है। वाटर लॉगिंग बहुत हुई है देखो। नहीं मेरा फेवरेट स्ट्रीट फूड है छोले भटूरे। पानी कितना है वाटर लॉगिंग। यहाँ तो बहुत पानी भर जाएगी। कोई बाइक कोई पैदल बाइक गाड़ी निकल जाएगी ना। हाँ निकल जाएगी, छोटी गाड़ी ये तो फिर भी बड़ी है। पानी में जा रहे अरे हैं। बस तो बहुत मुश्किल से निकलने वाली है। पानी में जा रहे अरे हैं। बस तो बहुत मुश्किल से निकलने वाली है। कितना पानी रहता है। पानी ही पानी। अरे डूब जाने हम डूबे ना, डूब जाने हम डूबे ना। अरे बाइक पा जाना है पानी भर जाना। ये है हमारे यहाँ की हालत है ये। देखो पानी सारे पानी पानी है। अरे देखो पर ये भी देखो ये टावर ये भी टूटा पड़ा है पानी भर गया ये भी। गाड़ी ना पानी में बहुत स्लो चलती है और पानी नहीं होता था तब तो बहुत तेज चल जाती है। और एक्सीलेटर को ना पूरा आगे दबा दो। हम पहुंच चुके चरौली के बस स्टैंड पे। अच्छा वो पानी वाली रोड तो गई, अब अच्छी वाली रोड आ गई है, थोड़ी अच्छी है। हमारे कस्बे का छोटा सा बस स्टैंड। ये यहाँ है चलो सेंटर। देखते हैं बड़ी ये ऐसे क्यों कर रहे थे आप? ऐसे क्यों कर रहे थे? ऐसे क्यों कर रहे थे? रिक्शा आ चुकी है। से हाय हाय बोल। हाय हेलो इनी मिनी। आज इतनी बारिश हुई और हमारे रेम्बन ने ढूंढने लगे पूरा स्विमिंग पूल से भर गया। कहाँ पे? यहाँ पे तीन मंदिर है।
वो पूरा स्विमिंग पूल से भर गया। तो हम वापस कहाँ जा रहे हैं अब? घर जा रहे हैं। तो कुछ खाना, कुछ खाना, समोसा खाना है अंदर? हाँ समोसा खाना है। समोसा खाना है पक्का? हाँ तो खा लूँगा। पक्का? उसके बाद भर के कड़ी चावल खाने पड़ेंगे। तो एक स्वीट है उसका, ये है शंकर स्वीट्स। शंकर इसका बर्थडे इसमें ना था? हाँ यही तो है। इससे खाऊंगा, समोसे लेते हैं। आद्या के कौन फर्स्ट बर्थडे था भैया? फर्स्ट बर्थडे, हाँ फर्स्ट बर्थडे। फर्स्ट बर्थडे पे हमने करीबी फ्रंट कैमरा शंकर स्वीट्स हाउस। तो समोसा खाने जा रहे हैं, एक समोसा खाएंगे। बारिश बहुत हो रही है, अच्छा मौसम हो रहा है। ये रही सीधा कर देंगे। अभी तो बने नहीं है, बने समोसे क्यों खाएगा? बोल लो भाई कौन कौन खाएगा समोसा? मैं समोसा खाएंगे? सब लोग अपने हाथ खड़े कर लो। सब लोग अपने हाथ खड़े कर लो। गरम हो अरे अपने हाथ खड़े कर लो ना, जिसको खाना है। मुझे करना है। 4 5 समोसे। 1 2 3 4 5 5 समोसे, 5 वक्त 5। गायक मैं समोसा खा रहा हूँ।